भाई 70,000 रुपए में कमाल का वीडियो एडिटिंग पीसी जल्दी से आकर ले लो टेक ड्रीम स्टोर पर। इस 70,000 रुपए के पीसी में 14 कोर 20 थ्रेड वाला प्रोसेसर कोर i5 13500 आपको मिल रहा है। आपको B660 नहीं बल्कि B760 मदरबोर्ड मिल रहा है यहाँ पर रखा हुआ। 32 GB रैम हम लोग आपको दे रहे हैं इस सिस्टम में। इस सिस्टम में हम आपको 1 टेराबाइट NVMe SSD दे रहे हैं। आपको ग्राफिक्स कार्ड भी डेडिकेटेड मिल रहा है। ये देखिए GeForce GTX 1650। कूलर भी स्टॉक यूज नहीं कर रहे, डीप कूल AG300। पावर सप्लाई भी फ्यूचर प्रूफ है, कूलर मास्टर MWE 650 यूज कर रहे हैं। ARGB जोन्स वाला केस, पीछे ARGB फैन, आगे ARGB जोन, सर्कल, एलिमिनेटर, X1। कैसा लग रहा है पीसी? कमेंट सेक्शन में आकर बताना। अपने लिए बिल्ड करवाना हो डोंट फॉरगेट टू कॉन्टैक्ट आवर टीम।